I welcome you all in the next video tutorial of Pharmacognosy and Phytochemistry 1. So dear students, in this video we are going to cover yet another important topic of unit number 5, that is the proteins. And in our syllabus we have two proteins, gelatin and casein. So let's start with the basic introduction of protein, then we will go for gelatin and casein. Yes, as we, very simple. Proteins are the large complex molecules that play many critical roles in the body. And we have just completed the topic of enzymes, and we know enzymes are also proteinaceous in their nature. So proteins are the complex nitrogenous organic substances of plant and animal origin. So protein hame plant se bhi origin se bhi mil sakti hai aur animal origin se bhi hum obtain karte hain. So they are produced by and associated with the living matter, hum ye bol sakte hain. They are of great importance in the functioning of the living cells. They do most of the work in the cells and are required for the structure, function and the regulation of the body's tissue and organs. We all know this thing. So apart from their essential foodstuffs like carbohydrates and fats, they also provide therapeutic role. And as the components such as hormones, enzymes, sera and antitoxins. जैसा कि हमें पता है, proteins are the essential food stuff. जैसे carbohydrate requires हमारी body में essentially required है, वैसे ही proteins are also essentially required. But they are also provide very important therapeutically active compounds such as hormones. तो hormones के compositions में, enzymes में, sera और antitoxins में, they are all proteinaceous in their nature. Next point, they are easily extractable from the plant sources and are generally stored in the form of alluron grains. Agar plant ki baat kare to plant mein alluron grains ke andar protein store hoti hai. Please see this alluron layer, ye hai kya? Alluron layer is the outermost layer of the endosperm. To ye seed ki baat ho rahi hai, seed mein endosperm part hai, uski outermost layer ko hum alluron layer bol rahe hain. Followed by the inner starchy endosperm. So it constitute both the outermost layer as well as the inner starchy endosperm. So you have to remember this thing. Alluron grains, these are the protein body. It is a specialized dry vacuole where storage protein accumulates in a stable form in the seeds, usually in the endosperm. So seed ke endosperm mein ye protein store rahegi. और अगर एनिमल्स की बात करें, इन एनिमल्स दे आर प्रेजेंट एज अ स्ट्रक्चरल मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ, एनिमल्स में किस तरह प्रोटीन प्रेजेंट होती है, जैसे कोलेजन इन द फॉर्म ऑफ कनेक्टिव टिश्यू, केराटिन हमारे हेयर्स में, वूल्स, नेल्स, फेदर और हॉर्स में भी केराटिन नामक प्रोटीन होता है, इलास्टिन प्रोटीन होती है एपिथेलियल टिश्यूज में, केजिन प्रोटीन होती है मिल्क प्रोडक्ट्स में और प्लाज्मा प्रोटीन भी प्रेजेंट होती है. फॉर एग्जाम्पल नेल्स में केराटिन प्रोटीन है, हेयर कंटेन केराटिन, बहुत सारे जानवर्स के फेदर्स में भी, इनके पंखों में भी केराटिन नामक प्रोटीन प्रेजेंट होता है. नेक्स्ट पॉइंट, केजिन, जेलेटिन, हेपेरिन एंड हीमोग्लोबिन, दीज आर द फार्मास्यूटिकली इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स ऑफ एनिमल ओरिजिन. तो हमारे सिलेबस में भी हमें दो प्रोटीन्स हैं, जेलेटिन एंड केजिन. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द क्लासिफिकेशन इन जनरल, प्रोटीन्स आर ब्रॉडली क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरीज, सिंपल प्रोटीन एंड द कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स. तो व्हाट आर सिंपल प्रोटीन्स, तो दे यील्ड ओनली अमाइनो एसिड ऑन हाइड्रोलिसिस. और कॉन्जुगेटेड का मतलब क्या है, सो दे आर कंपोज्ड ऑफ अ सिंपल प्रोटीन प्लस कंबाइंड विद द नॉन प्रोटीन ग्रुप नोन एज द प्रोस्थेटिक ग्रुप. तो कॉन्जुगेशन में प्रोटीन के साथ साथ एक नॉन प्रोटीन ग्रुप रहेगा जिसको हम बोलेंगे प्रोस्थेटिक ग्रुप, और ये हम एग्जाम्स में भी कर चुके हैं प्रोस्थेटिक ग्रुप के बारे में. So let's see the examples of simple protein. के examples क्या है, albumin, globulins, glutamines, prolamines, histones and protamines. तो these are the examples of simple protein, whereas the examples of the conjugated protein includes chromoproteins, lipoproteins, metalloproteins, mucoproteins, nucleoproteins and phosphoproteins. तो these are the examples. दो तीन examples आपको इसमें से याद रखने हैं. से फॉर एग्जाम्पल अगर सिंपल प्रोटीन्स की बात करें, अब एल्बुमिन्स के केस में आपने सुना होगा, एल्बुमिन्स दीज आर सोल्यूबल इन वाटर एंड कॉन्जुगेटेड बाय हीट. सबसे कॉमन एग्जाम्पल क्या आएगा, एग एल्बुमिन. तो एग में एल्बुमिन प्रोटीन है,
Here it is. This is the albumin protein present in the egg. In the same way, globulins में examples आएंगे, जैसे myosin और serum globulin और ovoglobulin. अब ये glutamines बहुत important है. Glutamines के example आएंगे. Glutinin in wheat. तो wheat में glutinin protein है. Please see this pic. Glutinin protein present in the wheat. In the same way, अगर prolamins की बात करें, तो इसमें examples आएगा, जैसे zein of corn. तो मक्की के अंदर हमें prolamins protein मिलता है. कुछ इस तरह से जो जो जीन पार्ट है इसका, तो इसमें हमें प्रोटीन मिलता है. और ये जीन होता क्या है कॉर्न में? जीन इज अ मेजर स्टोरेज प्रोटीन ऑफ द कॉर्न, जिसमें कि 45-50% प्रोटीन होता है. इन द सेम वे हिस्टोन्स हमें एग्जांपल्स आएगा, गैडस हिस्टोन ऑफ कॉड फिश स्पर्म. तो काफी एनिमल ओरिजिन में स्पर्म्स तो हमारी कॉड फिश हैं, गैडस जिसका नाम है, उसमें से हमें ये हिस्टोन नामक प्रोटीन मिलता है. नेक्स्ट अगर क्रोमोफोन्स या क्रोमोप्रोटीन्स की बात करें, तो दीज आर दी प्रोटीन्स यूनाइटेड विद द कलर्ड प्रोस्थेटिक ग्रुप सच एज हेमोग्लोबिन और क्लोरोफिल. ये सभी के सभी हेमोग्लोबिन क्लोरोफिल किसके अंदर आएंगी? क्रोमोप्रोटीन्स के अंदर. इन द सेम वे लिपोप्रोटीन्स आपने सुना होगा, लेसिथिन, फैटी एसिड्स मिल्क में, योक में, या फिर फाउंड इन द ब्लड ऑल्सो. ओके, मेटालोप्रोटीन एज द नेम इंडिकेट, दीज आर दी प्रोटीन विच कंटेन हैवी मेटल सच एज कॉपर, जिंक, मैग्नीज एसेट्रा. म्यूकोप्रोटीन्स, दीज आर ऑल्सो नोन एज द म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स. देन न्यूक्लियोप्रोटीन्स आर ऑल्सो देयर, दीज आर दी नेम इंडिकेट, दीज आर प्रोटीन्स एंड न्यूक्लिक एसिड के मिश्रण से ही न्यूक्लियोप्रोटीन्स बनेंगे. द प्लांट एंड द एनिमल वायरसेस आर राइबो न्यूक्लियोप्रोटीन्स. ओके, तो ये आपको पता है. नेक्स्ट फोस्फो प्रोटीन, सो इट कंटेन फॉस्फोरिक एसिड अवेलेबल इन द केजिन एंड एग योक. तो ये कॉमन एग्जांपल्स हैं, एक दो एग्जांपल आप इसमें याद रखें. एक बार रिकॉल करिए, तो हेमोग्लोबिन एग्जांपल्स आएगा क्रोमोप्रोटीन्स का, सेकंड एग्जांपल क्लोरोफिल, लिपोप्रोटीन इन द एग योक, ह्यूमन यूरिन में भी म्यूकोप्रोटीन होगा. नाउ लेट्स स्टार्ट अवर फर्स्ट प्रोटीन इन अवर सिलेबस, दैट इज नोन एज द जेलेटिन प्रोटीन. तो यस, बायोलॉजिकल सोर्स. तो जेलेटिन प्रोटीन हमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज है, मिलता कहां से है? सो इट इज अ प्रोटीन, इट इज एक्सट्रैक्टेड बाय द पार्शियल हाइड्रोलिसिस ऑफ एनिमल कोलेजिनस टिश्यूज. डिफरेंट एनिमल्स के टिश्यूज से हमें ये प्रोटीन मिलती है, जिसका नाम है जेलेटिन. जैसे एनिमल्स के स्किन से, टेंडन से, लिगामेंट, बोन से. जब उसको हम एक प्रोसीजर है जिसमें हम वाटर यूज करते हैं, बॉइलिंग वाटर भी यूज करेंगे, जिसके द्वारा हमें फिर प्रोसीजर करके, प्रोसेस करके जेलेटिन प्रोटीन मिलता है. तो जेलेटिन का सोर्स क्या है? कोलेजिनस टिश्यूज लाइक स्किन, टेंडन, लिगामेंट एंड बोन्स ऑफ एनिमल. प्लीज सी दिस, दीज आर द इमेजेस ऑफ लिगामेंट्स ऑफ एनिमल्स. और लिगामेंट का मतलब क्या है? दीज आर द बैंड्स ऑफ टफ इलास्टिक टिश्यू अराउंड द जॉइंट्स. एंड व्हाट इज टेंडन? अगेन इज अ टफ हाईली टेंसाइल स्ट्रेंथ डेंस फाइबरस कनेक्टिव टिश्यू दैट कनेक्ट मसल टू द बोन. तो आपने याद रखना है, कनेक्ट मसल टू द बोन. लेट्स सी द डिस्क्रिप्शन. अब डिस्क्रिप्शन क्या है? इट इज अवेलेबल इन द फॉर्म ऑफ फ्लेक्स, शीट्स, कोर्स पाउडर और फाइन पाउडर की फॉर्म में भी अवेलेबल है जेलेटिन. एज यू कैन सी, दिस इज अ जेलेटिन पाउडर. नाउ इट हैज अ कैरेक्टरिस्टिक ऑर्डर एंड अ फेंटली येलो टू एम्बर ऑर्डर एंड इट इज इनसोल्युबल इन कोल्ड वाटर. ज्यादातर जेलेटिन इनसोल्युबल रहेगा कोल्ड वाटर में, लेकिन इट इज विद हॉट वाटर इट फॉर्म ए जेली ऑन कूलिंग. अगर उसको हम गर्म पानी में डाल के ठंडा करेंगे, तो ठंडा होने पे क्या होगा? एक जेल लाइक सब्सटेंस बन जाएगा, जेली बन जाएगी. तो इस तरह की जेली जो आजकल मार्केट में भी यूज हो रही है, वो जेलेटिन से भी बनती है और अगार भी उसमें हम यूज करते हैं. इसमें एक और चीज आपने याद रखनी है, ब्लूम स्ट्रेंथ क्या होती है? दैट इज द ब्लूम स्ट्रेंथ ऑफ द जेलेटिन इज द जेल स्ट्रेंथ नोन एज द ब्लूम वैल्यू. इट इज अ मेजर ऑफ द स्ट्रेंथ एंड स्टिफनेस ऑफ ए जेलेटिन. तो जेलेटिन की स्टिफनेस निकालने के लिए हम एक पैरामीटर यूज करते हैं, जिसे हम बोलते हैं ब्लूम वैल्यू और ब्लूम स्ट्रेंथ. सो इफ वी टॉक अबाउट द केमिकल कॉन्स्टेंट एज अ प्रोटीन, हमें पता है हम प्रोटीन पढ़ रहे हैं. इट इज अ प्रोटीन. केमिकली इट कंटेन डिफरेंट अमाइनो एसिड्स, जिसमें की आउट ऑफ विच मेजर वन इज द लाइसिन, विच इज एन असेंशियल अमाइनो एसिड्स. ओके, एंड जेलेटिन इज कंपोज ऑफ ग्लूटेन प्रोटीन. दिस इज द अमाइनो एसिड स्ट्रक्चर, लाइसिन.
नाउ आइडेंटिफिकेशन, दे आर डिफरेंट आइडेंटिफिकेशन टेस्ट. आप कम से कम एक टेस्ट याद रखें, इट्स अ वेरी सिंपल टेस्ट. जेलटिन गिव्स अ वाइट प्रेसिपिटेट व्हेन ट्रीटेड विद मर्क्यूरिक नाइट्रेट एंड अपॉन वार्मिंग इट टर्न्स टू ब्रिक रेड कलर. वाइट प्रेसिपिटेट देगा जेलटिन जब उसको मर्क्यूरिक नाइट्रेट के साथ ट्रीट करते हैं, और जब उसको हम हीट करेंगे तो वो ब्रिक रेड कलर में चेंज हो जाएगा. तो आप एक टेस्ट याद रखें. एक और टेस्ट है, जैसे फॉर एग्जाम्पल इट इवॉल्व्स अमोनिया व्हेन ट्रीटेड विद सोडा लाइम. तो सोडा लाइम के साथ अमोनिया, इट इवॉल्व्स अमोनिया व्हेन हीटेड विद सोडा लाइम. नेक्स्ट आर द यूजेस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो जेलेटिन का आपको यूज पता ही है. सबसे इंपॉर्टेंट यूज क्या आएगा? यस, कैप्सूल शेल बनाने के लिए. हम जो कैप्सूल के शेल बना रहे हैं वो जेलेटिन से बनाते हैं, माइक्रो इनकैप्सुलेशन में, और कल्चर मीडिया प्रिपरेशन. तो यस, जेलेटिन इज द मेजरली यूज इन अ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द हार्ड एंड फ्लेक्सिबल कैप्सूल शेल्स. इट इज ऑल्सो यूज फॉर द प्रिपेयरिंग ऑफ पैसरीज, डिफरेंट स्पोस्ट्रीज एंड पेस्ट एक्सेट्रा. एंड इट इज ऑल्सो यूज इन द माइक्रो इनकैप्सुलेशन. दूसरा इसका मेजर यूज है. तो होता क्या है माइक्रो इनकैप्सुलेशन? इट इज अ प्रोसेस इन विच टाइनी पार्टिकल्स और द ड्रॉपलेट्स आर सराउंडेड बाय अ कोटिंग टू गिव स्मॉल कैप्सूल्स. तो माइक्रो कैप्सुलेशन में हम डिफरेंट एक इन्ग्रीडियंट्स को यूज करके माइक्रो स्केल पे हम कैप्सूल्स तैयार करते हैं. द थर्ड इंपॉर्टेंट यूज, इट इज यूज इन द प्रेपरेशन ऑफ बैक्टेरियोलॉजिकल कल्चर मीडिया. बैक्टीरियोलॉजिकल कल्चर मीडिया में इसको हम यूज करते हैं. किसको? जेलेटिन को. यस, नेक्स्ट वन इज द केजिन प्रोटीन. तो यस, इट इज अ प्रोटीन ऑब्टेन फ्रॉम द मिल्क. सो बायोलॉजिकल सोर्स, इट इज अ प्रिंसिपल फॉस्फर प्रोटीन इन मिल्क एंड कॉन्स्टिट्यूट अबाउट 3% ऑफ द मिल्क एंड इट कंप्राइज अबाउट 80% ऑफ द टोटल प्रोटीन कंटेंट ऑफ द मिल्क. एंड एक चीज और याद रखनी, दीज आर ऑफ टू टाइप्स. दो तरह की केसिन प्रोटीन हमें मिलती है, जैसे कि एसिड और रेनेट केसिन. सो दीज आर द टू फॉर्म्स, एसिड केसिन एंड रेनेट केसिन. अब बिल्कुल सिंपल है, जैसे एसिड केसिन की अगर बात करें तो वार्म्ड स्किम्ड मिल्क इज एसिडिफाइड विद डाइल्यूट एसिड. अगर हम स्किम्ड मिल्क लेंगे, उसको वार्म करेंगे, उसको डाइल्यूट करेंगे एसिड के साथ, देन इट इज सेपरेटेड, इट इज वॉश, समटाइम्स ड्राइड एंड पल्वराइज, तो हमें एसिड केजिन ऑब्टेन होगा. रेनेट प्रोटीन क्या है? रेनेट केजिन क्या है? इट इज स्किम्ड मिल्क इज ट्रीटेड विद एन एंजाइम. इसमें स्किम्ड मिल्क को हम एक एंजाइम के साथ ट्रीट करेंगे, देन रेनेट एक्सट्रैक्ट विल बी प्रोड्यूस. इट वॉज अगेन सेपरेटेड एंड प्यूरिफाइड टू ऑब्टेन द रेनेट केजिन. तो एसिड में क्या किया आपने? स्किम्ड मिल्क ले लिया और उस मिल्क को ट्रीट किया आपने एसिड के साथ, सिंपल डाइल्यूट एसिड लिया, देन उसको सेपरेट करके देयर आर डिफरेंट वॉशिंग स्टेप्स. ड्राई करने के बाद आपने उसको फाइनली पल्वराइज करके पाउडर फॉर्म में ऑब्टेन कर लिया. लेकिन रेनेट केसिन में क्या है? आपने उसको एक एंजाइम से ट्रीट करना है, देन इट विल फॉर्म रेनेट एक्सट्रैक्ट. उसको फिर से अगेन प्रोसेस करके, प्यूरीफाई करके, यू कैन ऑब्टेन द प्रोटीन इन द पाउडर फॉर्म. नेक्स्ट, इफ यू टॉक अबाउट डिस्क्रिप्शन, देखने में कैसा है? इट इज अ वाइट स्लाइटली येलोइश ऑर्डरलेस अमॉर्फस सॉलिड, हाईली हाइग्रोस्कोपिक. वाटर में बहुत ज़्यादा हाइग्रोस्कोपिक है, मॉइस्चर कंटेंट बहुत जल्दी ले लेगा, या मॉइस्चर को रिटेन करने की कैपेसिटी इसकी बहुत ज़्यादा है, इसलिए स्टोरेज बहुत ध्यान से करना पड़ेगा, अदरवाइज लम्प्स बन जाएंगे. देन सोल्युबिलिटी की बात करें, इनसोल्युबल इन वाटर, सोल्यूबल इन डाइल्यूट एल्कलीस एंड कंसनट्रेटेड एसिड. तो यस, इट इज इनसोल्यूबल इन वाटर बट सोल्यूबल इन डाइल्यूट एल्कलीस कंसनट्रेटेड एसिड बट प्रेसिपिटेट फ्रॉम डाइल्यूट एसिड सोल्यूशन. प्रेसिपिटेट फ्रॉम डाइल्यूट एसिड सोल्यूशन. नेक्स्ट, केमिस्ट्री की बात करें, इट इज अ केजिन इज अ फॉस्फोप्रोटीन कंटेनिंग अबाउट 0.85% ऑफ फॉस्फोरस एंड 0.75% ऑफ सल्फर. तो दो चीजें आपने याद रखनी है, केजिन में है क्या? 0.85% फॉस्फोरस एंड 0.75% ऑफ सल्फर. अलॉन्ग विद दैट इट ऑल्सो कंटेन अबाउट 15 अमीनो एसिड्स एंड ऑल्सो रिच इन असेंशियल अमीनो एसिड्स. तो बहुत सारे अमीनो एसिड्स हैं इसमें, और इसके साथ साथ इसके अंदर असेंशियल अमीनो एसिड्स भी है. आइडेंटिफिकेशन के लिए सिंपल याद रखें, लॉस ऑन ड्राइंग नॉट मोर देन 6%. तो जो उसका मॉइस्चर कंटेंट है, लॉस ऑन ड्राइंग जो है वो 6% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए. और अब लॉस ऑन ड्राइंग है क्या? बेसिकली एक पैरामीटर करते हैं, वैल्यूएशन टेस्ट है, जिसमें हम किसी भी ड्रग को सिंपली हॉट एयर ओवन में डाल के उसका ड्राइंग देखते हैं कि ड्रग में कितना मॉइस्चर लूज हुआ है.
ठीक है, तो उसकी जो मॉइस्चर कंटेंट की वैल्यू है 6% से ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। अगर 6% से ज़्यादा वैल्यू आएगी मतलब उसके अंदर मॉइस्चर ज़्यादा है, हम उस ड्रग को यूज़ नहीं कर सकते। तो नेक्स्ट यूजेस की अगर बात करें, यस जैसे कि आपने देख लिया इसमें बहुत सारे अम्यूनो एसिड्स हैं, इसके साथ साथ इसके अंदर 15 ऐसे अम्यूनो एसिड्स हैं जो कि एसेंशियल कैटेगरी में भी आते हैं। तो यस इट इज़ यूज एज अ डाइटरी सप्लीमेंट सोर्स इन द प्री एंड द पोस्ट ऑपरेटिव केयर। तो ऑपरेशन के बाद भी और पहले भी इट इज़ यूज एज अ डाइटरी सप्लीमेंट, प्रोटीन की कमी को दूर करने के लिए इट इज़ वेरी मच यूज। और इंडस्ट्री की अगर बात करें तो इन इंडस्ट्री इट इज़ यूज इन साइजिंग ऑफ द टेक्सटाइल एंड पेपर एंड एज अ एडहेसिव, एडहेसिव की फॉर्म में भी इसको हम यूज़ करते हैं। यस आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं आपको ये पेंटिंग्स की फोटोग्राफ क्यों दिखा रहा हूँ, ये पेंटिंग्स की फोटोग्राफ दिखाने का क्या मतलब है, हम तो टॉपिक पढ़ रहे हैं प्रोटीन का और प्रोटीन में भी हम केजिंग केजिन प्रोटीन के बारे में पढ़ रहे हैं जो दूध से ऑप्टेन कर रहे हैं, मिल्क से ऑप्टेन करते हैं। तो ये इसलिए दिखा रहे हैं बिकॉज देर इज अ केजिन पेंटिंग। तो एक पेंटिंग है एज अ एग्जीक्यूटेड विद द कलर्स ग्राउंड इन द सोल्यूशन ऑफ द केजिन, तो इसमें हम कलर्स को बनाएंगे सोल्यूशन ऑफ द केजिन जिसमें कि जिसको हमने नाम दिया है केजिन पेंटिंग। तो केजिन पेंटिंग्स में हम केजिन को यूज करते हैं विच इज अ फोस्फो प्रोटीन ऑफ द मिल्क प्रेसिपिटेटेड बाय हीटिंग मिल्क विद अ एसिड। अभी हमने देखा कि एसिड डालते ही हम मिल्क में उसको जैसे एसिड डालते हैं वो डायल्यूट एसिड डाल के प्रेसिपिटेट हो जाता है। तो इट इज़ वेरी मच यूज्ड, बहुत पहले से इसको यूज करते आ रहे हैं और एज एडहेसिव तो यूज करते ही हैं हम इसको इन द इंडस्ट्री। तो यस ये रहे कलर्स जो मार्केट में भी अवेलेबल हैं केजिन कलर्स के नाम से, दीज आर इजली अवेलेबल इन द मार्केट ऑल्सो। तो यस वी हैव कंप्लीटेड टू टॉपिक्स। तो अभी हमने प्रोटीन पढ़े, क्लासिफिकेशन, जनरल डेफिनेशन, जेलेटिन एंड केजिन। तो यस अब सिलेबस देखते हैं। यस वी हैव कंप्लीटेड द प्रोटीन पार्ट, जेलेटिन एंड केजिन। तो दीज आर कंप्लीटेड। सो थैंक यू अगेन फॉर योर वेरी मच फॉर योर पेशेंस एंड लिसनिंग। एंड देर इज इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट फॉर यू, देर अनदर चैनल नॉलेज थ्रस्ट के नाम से एक और चैनल है। अगेन दिस इज अ नॉन प्रॉफिट चैनल, इस चैनल पे जब आप जाएंगे दिस इज अ नॉन प्रॉफिट चैनल जिसपे कि कई वीडियोज आपको देखने को मिलेंगी रिलेटेड टू द जनरल नॉलेज ऑफ द हिमाचल प्रदेश एंड अदर वन लाइनर फॉर द फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन एंड इंडियन पॉलिटी हिस्ट्री। तो आप इस चैनल पे भी जरूर जाएं, कुछ एक वीडियोज आप लोग देखें इफ़ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन और एनी अदर एग्जामिनेशन इन द स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश। सो थैंक यू अगेन फॉर योर पेशेंस एंड लिसनिंग, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास।